हेलो भैया, तो क्या हाल है। आज हमारे पास ये वाला एम्पलीफायर जो कि ई रिक्शा लगते हैं, ई रिक्शा में लगता है। इसके साथ 4 इंच के स्पीकर आते हैं और कुछ इस तरह की जाली लगती है इसके ऊपर। ये रिमोट मास्टर रिमोट कार्ड है, किसी भी कार्ड में चल जाता है। आपको दिखाता हूँ, ये FM है। यहाँ पर एक मशीन लग जाती है कुछ इस तरीके से। ये 4 इंच के 2 स्पीकर लगे होते हैं इसमें। ये मशीन कुछ ऐसे लग जाती है इसके अंदर। इसको हम चेक करने वाले हैं आज। इस 12 वोल्ट के अडेप्टर से चलाएंगे इसको। चलिए इसका कनेक्शन करते हैं। हमने इसके कनेक्शन कर लिए हैं। ये हमने लगा दिया है 12 वोल्ट। तो हम स्पीकर जो है ये वाला स्पीकर हम ये वाला यूज़ नहीं करेंगे। ये सेटेलाइट के लिए होते हैं ये वाले। और इस पर बफर कौन वाला यूज़ करेंगे, इसमें कि बेस भी पता चलेगा कैसा आ रहा है। चलिए इसको पावर देते हैं और फिर देखते हैं इसकी लाइटिंग कैसी आती है। यहाँ से इसको ऑन करते हैं। ये स्विच है इसका, इसमें लाइट आ चुकी है। साउंड टेस्ट के लिए हम इसको यूज़ करेंगे SD कार्ड का। इसकी जो आवाज़ है तो ठीक ठाक आ रही है। ये सेटेलाइट के लिए ठीक है, ये बफर नहीं चला पाएगा। 1 घंटे में बोल जाएगी इसकी मशीन। ऐसे सेटेलाइट आराम से उठा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें हम लगाएंगे 8 इंची, तो फिर देखते हैं आवाज़ कैसे आती है। हमने 8 इंची लगा दिया है। ये रहा हमारा 8 इंची। आवाज़ तेज़ करते हैं। इसकी बेस ट्रेबल वॉल्यूम सारी की सारी फुल है टोटल। आवाज़ सही आ रही है, अच्छी आ रही है, पर कोई उठा नहीं पाएगा। चल जाएगा पर वो बेस क्वालिटी नहीं इसमें मिलती है। ठीक ठाक है पर उतना अच्छा नहीं है। ये इसकी लाइट इफ़ेक्ट है जो कि काफ़ी अच्छी प्यारी लगती हैं देखने में। इसमें SD कार्ड, ब्लूटूथ, पेन ड्राइव, ऑक्स सारे फीचर्स मिलते हैं। ये इसका ऑन ऑफ का स्विच है, इसको हम दबाएंगे ये ऑफ हो जाएगा। इसको हम ऑन करेंगे ऑन हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यही था आज का साउंड टेस्ट। ये कुछ एम्पलीफायर थी, मैंने आपको दिखा दिया। अच्छा एम्पलीफायर है, लाइटिंग में भी काफ़ी अच्छा दिखता है। देखते रहिए VK इलेक्ट्रॉनिक्स। ऐसे और साउंड टेस्ट में करवाता रहूँगा।